ਬਾਣੀ ਦੇ ਬੋਹੇ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਸ਼ਹੀਦੀ ਗੁਰਪੁਰਬ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਗੁਰਸੰਗਤ ਸੇਵਕ ਜਥੇ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਸਮਾਗਮ ਉਲੀਕਿਆ। ਆਓ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਕਰ ਲਈਏ, ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਕੰਠ ਹੋਵੇਗਾ। ਕਬੀਰ ਮਰਤਾ ਮਰਤਾ ਜਗ ਮੂਆ, ਮਰ ਭੀ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖੋ, ਜਿਹੜੀ ਮੌਤ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਉਸ ਤੋਂ ਡਰਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਡਰ ਕਿੱਥੇ ਮਾਲਕ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਮੌਤ ਨਾ ਮਰਾਂ। ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਦੱਸੀ ਹੋਈ ਮਰਿਆਦਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਮਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਦੱਸੇ ਹੋਏ ਨਿਯਮਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਗੂ ਕਰਾਂ। ਕਿੱਥੇ ਮੈਂ ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਦੇ ਚੱਕਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪਣਾ ਅਸਲਾ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਵਾਂ, ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਮੌਤ ਨਾ ਮਰਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਬਾਤ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਹਾ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣੀ ਦੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਹੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਹੇ ਭਾਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਦੁਨਿਆਵੀ ਮੌਤ ਨੂੰ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ। ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕੋ, ਮੈਂ ਦੁਨਿਆਵੀ ਮੌਤ ਨੂੰ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ, ਜ਼ਮੀਰ ਦਾ ਮਰ ਜਾਣਾ ਹੀ ਅਸਲ ਮੌਤ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਹੁਣ ਜ਼ਮੀਰ ਕੀ ਹੈ? ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਕੇਸ ਰੱਖਣੇ ਹੈ, ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪੀਣੀ, ਤੰਬਾਕੂ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ। ਹੁਣ ਜੇ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕੁਰਾਹੇ ਪਾਵੇ ਕਿ ਭਾਈ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰ ਲਓ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਛੱਡ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੰਨੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸੱਚਾ ਗਿਆਨ ਬਖਸ਼ਿਆ। ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਿਆਰਿਓ, ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਜੀ ਸਿਰ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜਾਵੇ, ਮੇਰਾ ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਮੇਰੇ ਤੇ ਐਸੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਆਓ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਕਰਵਤ ਭਲਾ ਨਾ ਕਰਵਟ ਤੇਰੀ। ਹਾਂ ਮਾਲਕਾ, ਮੈਨੂੰ ਆਰੇ ਨਾਲ ਚਿਰਾਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਹੈ, ਪਰ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਪਿੱਠ ਨਹੀਂ। ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਆਹ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ। ਆਓ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਆ ਕਰਿਓ ਰਸਨਾ ਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ, ਸਾਰੇ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਜੀ ਦੀ ਰੱਬੀ ਬਾਣੀ ਦੁਆਰਾ ਲਈਏ ਮਤ ਕੇ ਮਾਲਕ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਮੌਤ ਨਾ ਮਰਾਂ ਮੇਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸਿਖਾ ਇਹੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਓ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਤਮਕ ਜੀਵਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਸਦਾ ਹੀ ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਿਆਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਰਿਓ ਰਸਨਾ ਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ। ਐਸੀ ਮਰਨੀ ਜੋ ਮਰੇ ਬੌਰ ਨਾ ਮਰਨਾ ਹੋਏ, ਐਸੀ ਮਰਨੀ ਜੋ ਮਰੇ ਬੌਰ ਨਾ ਮਰਨਾ ਮਰਨਾ ਹੋਏ।
कबीर जिस मर ने जग तरे मेरे मन आनंद कबीर जिस मर ने जग तरे मेरे मन आनंद मर नहीं ते पाई है पूरन परमानंद मर नहीं ते पाई है पूरन परमानंद मोहि मरने का चाव है मरु तहार के द्वार मत हर पूछे कौन है पर हमारे बार मत हर पूछे कौन है पर हमारे बार ऐसी मरनी जो मरे पर न मरना मेरे वीरां नूं बेनती है तुहाडी आवाज बहुत घट आ रही है करियो कृपा वेखो गुरु पातशाह एक तां सूरमा उहनूं कहिंदे ने जिहड़ा रण तत्ते विच जूझ के अपना आप सरेंडर कर दिंदा हुण दूसरी जगह गुरु पातशाह सूरमा उहनूं कहिंदे ने जिहड़ा मन दे नाल जूझदा है प्यार नाल आखो सतनाम जिहड़ा कहिंदा हों गुसाईं दा पहलवानड़ा मैं गुरमिल ऊच दबालड़ा सब होई छिंजी इकट्ठियां ते बैठा वेखै आप जी ਬਾਤ ਵਚਨ ਧਮਕ ਭੇਰੀਆਂ ਮਲ ਲੱਥੀ ਲੈਂਦੇ ਫੇਰੀਆਂ ਨੀਤੀ ਪੰਜ ਜੁਆਨ ਮੈਂ ਗੁਰਥਾਪੀ ਦਿੱਤੀ ਕੰਧ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪੰਜ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਹੈ ਕਾਬੂ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਸ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਦੁਆਰਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੈ ਕਾਮ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਕ੍ਰੋਧ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਲੋਭ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਿਆਰਿਓ ਸਭ ਤੋਂ ਔਖਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਮਨ ਤੇ ਕਾਬੂ ਪਾ ਲਿਆ ਨਾ ਅਸਲੀ ਸੂਰਮਾ ਉਹ ਵੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਆਓ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਆ ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਹ ਸੂਰਮਾ ਬਣਾ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਕਤ ਬਖਸ਼ੋ ਮੈਂ ਧਰਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵੀ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਵਾਰਨਾ ਪਏ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਾਂਗੀ ਆਓ ਕਰਿਓ ਰਸਨਾ ਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ ਸੂਰਾ ਸੋ ਪਹਿਚਾਨੀਏ लर दीन के दम लो सूरा सो पहचानी है जो लर दीन के पुरजा कट मरे कब न छाड़े खेत पुरजा कट मरे कब न छाड़े ਕਾ
खेत जुमा लो सुरमा अब जुजन तो खेत जुमा लो सुरमा अब जुजन तो ऐसी मरनी जो मरे और ना मरना सतगुर कृपा करन जिन्हें आप बैठे है ना मालक कहते तू आ मौत ना मर ली जिहड़ी दुनिया डुब रही है विशे विकारां दे विच सतगुर कहते जिवें तू गुरसिखां दा जीवन अपने गुरुआ का जीवन पढ़ के उन्होंने प्रेरणा लैनी है ना इतिहास इस गल की गवाही देता है
अज दीन दुनिया के मालिक धन गुरु अर्जन देव पातशाह जी का शहीद गुरपुरब के संबंध में जुड़ बैठे हो तो आओ गुरु ग्रंथ साहब जी की सारी बाणी सानू सुचेत करती है कि भाई तू विषय विकारां दे विच गलतान होकर अपना असला ना भुल जाई क्योंकि सब तो पहला तो तू काबू अपने मन नू कर इनू काबू विच लैके आ क्योंकि इहदी रफ्तार जहाज नालों भी तेज है ਇਹ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੰਦਾ ਚਿਤ ਵਧਾ ਹੈ ਕਦੇ ਈਰਖਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਦੇ ਭੈੜਾ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਕਦੇ ਭੈੜਾ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਕਦੇ ਭੈੜੇ ਪਾਸੇ ਖਿਆਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਜੇਕਰ ਅਸਲੀ ਜੀਵਨ ਜਿਉਣਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀਵਤ ਮਰੋ ਮਰੋ ਫੁਨ ਜੀਵੋ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਆਤਮਕ ਜੀਵਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਿਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕਰੋ ਜੇਕਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਰਨੀ ਮਰੋਗੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਦਾ ਹੀ ਐਸਾ ਜੀਵਨ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜਿਸ ਜੀਵਨ ਦੀ ਕਦੇ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਭਾਵੇਂ ਭਾਈ ਤਾਰੂ ਸਿੰਘ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪੜੋ ਭਾਵੇਂ ਭਾਈ ਮਤੀ ਦਾਸ ਭਾਈ ਸਤੀ ਦਾਸ ਭਾਈ ਦਿਆਲਾ ਜੀ ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਸਿੱਖ ਅਨੇਕਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਅੱਜ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਲੈ ਰਹੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਿਆਰਿਓ ਅੱਜ ਵੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਨੂੰ ਅਗਵਾਈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਆਓ ਇਹਨਾਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਰਲ ਕੇ ਪੜੋ ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਗਿਆਨ ਇੰਦਰੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਉਹ ਕੰਮ ਲਵਾਂ ਜੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਮੈਨੂੰ ਦ੍ਰਿੜ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਹੈ ਆਓ ਜਿੰਨੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਰਤਾ ਮਰਤਾ ਜਾਗੂਆ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਮੌਤ ਤਾਂ ਹਰ ਕੋਈ ਮਰ ਰਿਹਾ ਪਰ ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਜਿੰਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਭਾਵ ਕਿ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਭਾਵ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਣ ਦੀ ਜਾਤ ਗੁਰੂ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੋਲੋਂ ਆਓ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਉਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜੰਮਣ ਮਰਨ ਦੇ ਗੇੜ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੇ ਕਈ ਵਾਰ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਚੰਗਾ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮਨ ਵਿੱਚ ਮੰਦੇ ਖਿਆਲ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਅਨੁਸਾਰ ਜੀਵਨ ਜਿਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਮੰਦਾ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਉਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਰੂਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹਰ ਹਰ ਜਨ ਦੋਏ ਏਕ ਹੈ ਬਿਬ ਵਿਚਾਰ ਕਛ ਨਾਹੀ ਜਲ ਤੇ ਉਪਜ ਤਰੰਗ ਜਿਉਂ ਜਲ ਹੀ ਵਿਖੇ ਸਮਾਏ ਆਓ ਕਰਿਓ ਰਸਨਾ ਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ ਜੀ ਕਬੀਰ ਮਰਤਾ ਮਰਤਾ ਜਗਮੁਆ ਮਰ ਪੀਣਾ ਜਾਣੇ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਪੁਰਬ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰਨਾਏ ਉੱਥੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਅਤਿਆਚਾਰ ਹੋਏ ਨੇ ਹੋ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਈਰਖਾ ਸਾੜਾ ਹਜੇ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਦੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਜਲਸੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਗੁਰਸ਼ਬਦ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਿਆਰਿਓ ਤੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਬਾਣੀ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਨਿੰਦਾ ਕਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਰੇ ਕੀ ਤਿਸ ਕਰਤਾ ਮਾਰ ਦਿਵਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਮਾਰ ਮੁਕਾਉਂਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਘੱਲੂ ਘਰ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਾਇਓ ਆਓ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਦਾਸ ਦੀ
तकरीबन चार पांच साल पहलों सीडी आई सी जो निंदा करे सतगुर पूरे की क्योंकि जिन्हां ने निंदा अज तक की है ना तुसी भी इतिहास सुन दे उन्हां दा खात्मा मालक ने आप किया है भावे किसी सिख के रूप में आके भावे आप किसी भी रूप में प्रगट होके गुरु के प्यारे हो उस मालक ने आप मार मुकाया कई बार असं वट्सएप से फेसबुक से पढ़ते हैं ना कि 153 दिन तो बाद कोई भी जीवित नहीं रह सकता कोई वजीर खां भावें कोई जहांगीर भावें कोई भी होया गुरु के प्यारे कोई जिंदा नहीं रह सकया आओ शब्द पढ़िए मालक जी फरमान कर देने जयकार कियो धर्मिया का धर्मी केड़े संत जरनैल सिंह खालसा पिंडरां वाले अनेक ही वो महान शहीद उन्होंने अज तक जय जयकार होंदी आई है पापिया आप मेरे मालक ने मार मुकाया आओ शब्द सारे रल के पढ़िए जयकार कियो धर्मिया का पापी को दंड दियो ये शब्द उच्ची आवाज करियो कृपा पंक्तियां एक बार मैं फिर पढ़ के सुना देवा जयकार कियो जयकार का भाव जय जयकार होंदी है उन्होंने किन्हां दी धर्मिया की जेड़े धर्म के मार्ग से चल के अपना आप सरेंडर कर देंगे ने समर्पित कर देंगे ने गुरु को मालक जी अब हम चली ठाकुर पै हार जब हम शरण प्रभु की आई राग प्रभु भावे मार लोकन की चतुराई उपमा ते बैसंतर जार कोई भला कहो भावे बुरा कहो हम तन दियो है ढार आओ सारे रल के शब्द पढ़िए करियो रसना जयकार कियो धर्मिया का जयकार कियो धर्मिया का जयकार कियो धर्मिया का पापी को दंड दियो ए पापी को दंड दियो ए पापी जयकार कियो धर्मिया का जयकार कियो धर्मिया का जयकार कियो धर्मिया का पापी को दंड दियो ए पापी को दंड दियो ए पापी को दंड दियो ए पापी को दंड दियो हर चल तल मैयल पर सब मार
पापी को डांट दियो ए, पापी को डांट दियो ए, पापी को डांट जयकार कियो धर्मिया का, जयकार कियो धर्मिया का, पापी को डांट दियो ए, पापी को डांट दियो ए, अनाथ राख लियो ए, गरीब अनाथ राख लियो ए, पापी को दंड दियो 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 ए, जयकार कियो धर्मिया का, जयकार कियो धर्मिया का, पापी को दंड दियो ए, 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 जयकार कियो धर्मिया का, जयकार कियो जयकार कियो धर्मिया का, पापी को दंड दियो ए, पापी को दंड दियो ए, पापी को दंड दियो ए, पापी को दंड दियो, संता नाल वैर कमांदे दुष्टा नाल मोह पिया, अगे पीछे सुख नहीं मर जमे वारुवा, तृष्णा कदे ना बुझी दुबदा होए खुआर, मुँह काले तिना निंदका तित सच्चे दरबार, नानक ना विहुनिया, नानक नाम विहुनिया, नाम उरवार ना पार, पापी को दंड दियो ए, पापी को दंड दियो ए, पापी को दंड दियो ए, पापी को दंड दियो, पापी को दंड दियो ए, पापी को दंड दियो ए, वाहे गुरु।
बहुर हम काहे आवेंगे। आओ सारे रल के शब्द पढ़िए, वेखो तत्ती तवी ते बैठ के भी साडा गुरु की फरमान करदा। मालक कहिंदे तुसीं शरीर नूं खतम कर लोगे, ज्ञान नूं नहीं खतम कर सकदे। प्यार नाल आखो सतनाम। शरीर सड़ देगा, ज्ञान कदे भी सड़दा नहीं। गुरबाणी कहिंदी है ना, जल नहीं डूबै तस करनी लेवै भाई ना साकै जाने। भाई का मतलब अग। सतगुर कहिंदे अग साड़ ही नहीं सकदी। जिवें मैं पहलों बेनती की करवत भला ना करवट तेरी। गुरु बाणी यह सिखाउंदी है ते गुरु के सिख फिर गुरबाणी नूं कमाउंदे ने। सानूं कमाण लई गुरबाणी दित्ती है। गुरु पातशाह ने सानूं हुक्म कीता कि भाई इहनूं अपने जीवन दे अंदर कमाउणा है। जिन्ने आपां बैठे हां ना, पातशाह कहिंदे जिहड़े कमाउंदे ने ना, फिर उहनां दे शरीर ते भावें आरा वी चले, भावें उहनां नूं देग विच उबालिया जावे, भावें रूह विच लपेट के साड़िया जावे, उह तां कहिंदे ने आवन जाना हुक्म दिसै का हुक्म है बूझ समावे। वो तो कहिंदे असीं तां हुक्म नूं हुण बुझ लिया, हुण साडे शरीर नूं भावें दो फाड़ करो, भावें अगन विच साड़ो, भावें जल विच डुबाओ, सानूं कोई चिंता नहीं। क्यों? क्योंकि असीं उह शब्द गुरु की बाणी नूं अपने जीवन के अंदर कमाया, उहनूं समझिया, हुण शरीर नाल मोह ही नहीं रहा। गुरु के प्यारे आओ, जिन्हें प्यार विच बैठे हो सारे रल के शब्द पढ़िए। बाहर हम काहे, बाहर का मतलब कि बार बार वो जमन मन के गेड़ विच नहीं आउंदे जीउंदे जी। वो तो गुरबाणी नूं अपने जीवन के अंदर कमा के अपने जीवन नूं सफला बना के सुरखरू होके जाउंदे ने। पातशाह साहिब ताई ही सानूं कहिंदे ने, प्राणी एको नाम ध्यावो अपनी पत सेती कर जावो। मल कहिंदे इज्जत पत खट के जावो, यह ना होवे कि जिस तरह आयो उस तरह ही चले जाओ। जीवन के अंदर चंगियाइयां नूं कमा के बुरियाइयां नूं खत्म करके जाओ। आओ करे रसना नूं पवित्र। बहुर हम काहे आवेंगे, बहुर हम काहे आवेंगे। जप लो रंग समावेंगे, हाँ नदित रंग समावेंगे। सुने सुन मिलिया समदर्शी, सुने सुन मिलिया समदर्शी, सुने सुन मिलिया समदर्शी, पवन रूप हो जावेंगे। बहुर हम आवेंगे, बहुर हम काहे आवेंगे। आवन जाना हुक्म तिसे का, आवन जाना हुक्म तिसे का, आवन जाना हुक्म तिसे का, आवन जाना हुक्म तिसे का। वाहेगुरु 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 वाहेगुरु। आवन जाना हुक्म तिसे का, आवन जाना हुक्म तिसे का, हुक्म मुझ समावेंगे।
जावेंगे बबुर हम काहे आवे। जब चुके पंच तात की रचना ऐसे परम चुकावेंगे ऐसे परम चुकावेंगे। दर्शन छोड़ पाए समदर्शी दर्शन छोड़ पाए समदर्शी एको नाम ते आवेंगे बहुर हम काहे आवे तैसे कर्म कमाएंगे हर जी कृपा करे जो अपनी तो गुर के शब्द समावेंगे। जीवत मरो मरो गुर जीवो गुर रप जन्म न हो जन्म ना हो कहो कबीर जो नाम समाने कहो कबीर जो नाम समाने सुन रहया नीव सोई बहुर हम आवन जाना हुक्म तिसे का हुक्म पुछ समावेंगे बहुर हम काहे आवेंगे बहुर हम काहे आवेंगे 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 असल सच्चाई। वो कहंदे सानू परवाह नहीं भावें तत्ती तवी ते बिठा ले क्यों क्योंकि मीत करे सोई हम माना मीत के करतब कुशल समाना। जो परमात्मा मेरा मित्र वो क्योंकि गुरु पातशाह जी ने परमात्मा नू अपना मित्र जानते हुए शब्द अंदर सानू समझाउणा कीता। कहंदे जिहड़ा मेरा मित्र प्रभु है ना अकाल पुरख जो कर रहे हैं कहंदे उन्हूं मैं अपने जीवन के अंदर सुखमई ओदे बचना नू समझदा। मीत करे सोई हम माना मीत के करतब कुशल समाना एका टेक मेरे मन चीत जिस किच करना सो हमरा मीत। आओ हुक्म होया सारे प्रबंधक जना वालों जिन्ना गुरसंगत सेवक जथे दे सारे वीर ने इन्हां ने हुक्म कीता भाई साहब शब्द सुनायो सबना का मां प्यो आप है। वैसे तो असं कोशिश करते हैं खेमा मंगते होंगे कि कई बार संगत सोचती कि शायद भाई साहब जी कि अपने को नहीं शब्द पढ़ते प्रबंधक वीर हुक्म करते हैं। मैं कई बार ये कहना ता शब्द पढ़ीदा नहीं तो बहुत बेअंत बाणी है असी बहुत बाणी कंठ की हुई है गुरु की कृपा के नाल बहुत शब्द चेते विच करके आने कि आ शब्द अज सुनावे आ शब्द की सांझ करांगे पर हुक्म होया कि भाई साहब शब्द जरूर सुनना है गुरसंगत सेवक जथे दे सारे वीर क्योंकि जिस संबंध में आप आए से शहीदी पुरब के संबंध में वह भी शब्दों की हाजरी भरी है। वेखो तत्ती तवी ते बैठ के भी गुरु कहिंदा आवन जाना हुक्म तिसे का भावें भगत कबीर साहब जी का मैं शब्द सुनाया है इको ही रूप गुरु दे विच कोई भेद नहीं नानक सोधे सिमरत वेद पार ब्रह्म गुर ना ही भेद गुरु वर्गा कोई नहीं भावें कोई भगत कबीर साहब है भावें बाबा फरीद साहब है भावें गुरु नानक साहब भावें गुरु अर्जन देव पातशाह है इको ही जोत जोत मोहा जुगत साय सह काया फिर पलटी है गुरु के प्यारे इको ही जोत है।
गुरबाणी अंदर गुरु पातशाह जी ने सानू समझाउणा कीता मल कहिंदे बार बार जमण मन दे गेड़ विच आउंदे ही नहीं जिन्हां नूं असल गुरु का हुक्म जिन्हां ने अपने जीवन के अंदर कमाया तो गुरु पातशाह जी ने सानू बड़ी सोहनी सेध दित्ती है बस आ गुरु के बचना नूं कमा लईए जेकर जीवन के अंदर असी आत्मक सुख माणना चाहुंदे हां क्योंकि अंदरों इंसान दुखी है बाहर जिन्ना मर्जी पैसा भी आ गया ना पैसे दे नाल सुख नहीं है सुख है गुरु की विचार दे नाल गुरु की बाणी दे नाल जिन्हों जीवन का तरीका आ गया वह सुखी है जिन्हों जीवन का तरीका नहीं आ गया भावें अरबापति भी हो जाए ना फिर भी वह मन करके कल्पता रहिंदा है गुरु अगे अरदास करो कि सतगुरु जीवन जीना आ जाए बस जीवन दी घड़ियां नूं सफला बनाउणा आ जाए कि जीवन मिलिया कादे लई है असी अपने आप नाल गल्लां करिए शरीर आ मेरिया इस जग में आए कै क्या तुद कर्म कमाया के कर्म कमाया तुद शरीर आ जा तू जग में आया जिन हर तीरा रचन रचिया सो हर मन ना वसाया गुरु कृपा करे आओ जिन्ने प्यार विच बैठे हो सत्कारयोग दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के मैंबर साहबान सरदार करतार सिंह जी चावला विकी वीर जी इतों के सारे प्रबंधक जन बैठे ने करो कृपा उच्ची आवाज जिन्ने प्यार बैठे हो सारे रल के शब्द ना लवाओ हाजरी कोई भी रसना बांधी ना रहे सबना का माँ प्यो आप है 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 सबना का माँ प्यो आप है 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 आपे सार करे आपे सार करे आपे सार करे माँ प्यो आप है माँ प्यो आप है माँ प्यो आप है माँ प्यो आप है करे आपे सेवा आपे बख्श करे सबना का माँ प्यो आप है आपे सार करे सबना माँ प्यो आप है आपे सार करे आपे सार करे आपे सार करे सबना का माँ प्यो आप है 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 सबना का माँ प्यो आप है माँ प्यो आप है माँ प्यो आप है आप है नानक नाम त्याग तिन निज कर वास तीन निज करवास है जी नानक नाम त्याग नानक नाम त्याग तीन निज करवास है नानक नाम
कर आस है जुग जुग शोभा होए जुग जुग शोभा होए सपना का माँ प्यो आप है तेरे गुरु से प्यारे मैं लाड लदाया वाहिगुरु तेरे गुरु से प्यारे मैं लाड लदाया मैं लाड लाड लडाया तेरे पुरु से प्यारे मैं लाड लडाया वाहे तेरे पुरु से प्यारे मैं लाड लडा फूले चुके बारक हो पिता माया तेरे गुरु से प्यारे मैं लाड लडाया वाहे गुरु तेरे गुरु से प्यारे मैं लाड लडाया मैं लाड लडाया लाड लडाया मैं लाड लडाया लाड हो लाड लडाया तेरे गुरु से प्यारे मैं लाड लडाया तेरे गुरु से प्यारे मैं लाड लडाया माँ प्यो आप है सपना का माँ प्यो आप है वाहेगुरु इन्हीं हाथी परवान करियो बस गुरबाणी जो कहती है ना मालक जी दी बचना नु कमाल ये सतगुर फरमान कर दे ने गुरु अर्जन दे पासा जे प्रसाद सुनहे करन नाद जे प्रसाद पेखे बिस्माद जे प्रसाद बोले अमृत रसना जे प्रसाद सुख सहजे बसना जे प्रसाद हस्त कर चले जे प्रसाद संपूर्ण फले सतगुर कहते जिदी कृपा दे नाल तैनू आ अखां मिलियां ने आ कन्न मिले उन्हां कोल जाके कदर पुछो इन्हां दी जिन्हां नूं सुनना नहीं आउंदा जिन्हां नूं इशारियां दे नाल गल्लां करनियां पैंदियां ने गुरु के प्यारे इत्थों तक देखो भाई लखविंदर सिंह जी हजूरी रागे सचखंड श्री दरबार साहब वाले उन्हां नूं जाके कदर पुछो अखां दी गुरु के प्यारे सच जाणियो जेकर उन्हां नूं दुनियावी नेत्र नहीं ना दिते गुरु पातशाह जी ने पर ज्ञान दे नेत्र दिता है ज्ञान दा नेत्र हुण गुरु पातशाह वेखो कहिंदे ने आप बाणी दे अंदर सतगुरु कहिंदे उन्हां नूं तुसीं अन्ना नहीं आखना ब्लाइंड नहीं कहना हुण पुछिए मालक किन्हां नूं ब्लाइंड नहीं कहना सतगुरु कहिंदे जिन्हां नूं परमात्मा ने धुरों दी नेत्र नहीं दे के भेजिया जिन्हां कोल दुनियावी जोत नहीं है अखां दी सतगुरु कहिंदे उन्हां नूं अन्ना ना कहियो हुण कोई पुछे कि मालक फिर अन्ना है कौन है सतगुर कहते अंधे ए ना आखियन जिन मुख लोयन ना है सतगुर कहते जिन्हें अखा नहीं वेख नहीं सकते उन्होंने अन्ना ना आखो सतगुर कहते अंधे सही नानका खसमो कुत्थे जाए कहते जेडे परमात्मा के नाम तो सखने ने जिन्हें ने गुरु की गल नू कमाया नहीं गुरु के बचन नू अपने जीवन के अंदर कदे सुनिया नहीं गुरु की सिक्ख्या नू कमाया नहीं सतगुरु कहते असली अन्ने तो वो ने प्यार आखो सतनाम ये गुरु पातशाह कहिंदे ने आ है परिभाषा गुरु दे शब्द दी जे कोई समझे ध्यान दे नाल कोई गुरबाणी नू पढ़े ते तां
गुरु के प्यारे बार वीर बैठे ने प्रभु आसरे वाले न्यासरिया लई घर जिन्हां दे कई माँ प्यो नूं पुत्तर धीआं कढ दिंदे ने घरां तों बाहर उन्हां लई गुरु पातशाह जी ने वह न्यासरिया लई आसरिया दा घर बणिया ते वह वीर आए ने जेकर हो सके जितनी वध तों वध उन्हां दी मदद की जाए वो तुहाडी आस विच आए ने मैं बेनती करां जिवें वह आए ने ना वीर एवें भाई लखविंदर सिंह जी दे नाल भी दास कई बार सहयोग बख्शिश करते हैं गुरु पातशाह सेवा लेंदे ने मैं कई बार उन्होंने नाल ना अपने समय के दसवंध कट के जाऊँगा क्यों क्योंकि केवल माया का दसवंध नहीं होता समय का दसवंध भी बहुत वड्डा होता है। हुण असी कई बार भाई लखविंदर सिंह जी जिहड़े हजूरी कीर्तनी जिन्हों के बारे मैं गलबात कर रहा जिन्हों को नेत्र नहीं वेखो कीर्तन किन्ना प्यारा करते हैं। हुण तुसी हैरान होवोगे जे मैं उन्हां बारे दसां साडे पटियाले दे विच देवीगढ़ रोड ते ओ एक ऐसी अकैडमी भाई साहब जी मुख सेवादार दे रूप विच निभा रहे ने भावें ओ आप कीर्तन करदे ने महीने दे विच दो चार वारी उत्थे आउंदे ने साडे पिता जी मेरे अपने पिता जी उत्थे देख रेख बच्चियां दी करदे ने 93 बच्चे 93 बच्चे उन्हां दे विचों 7 बच्चे ब्लाइंड ने उस अकैडमी विच कीर्तन की सिखलाई लै रहे ने भाई साहब जी को गुरु पातशाह वेखो सेवा लै रहे ने। हुण कई बार साढ़े वर्गे बड़ा माण करते हैं जी असी बड़ा काम करते हैं असी लंगर लाने फलानी जगह प्रचार करते हैं असी आ सेवा करते हैं थोड़ी बहुती सेवा करके हंकार आ जाता है वह सेवा किसी काम नहीं जी होमें लैके आ गए सतगुर कहते सेवा करत होए ने काम ही कामना नहीं रखनी कि मैनू आ मिलेगा जी मैं घर तू आके गुरुद्वारे आके झाड़ू मारांगी सतगुरु 40 दिन ते तुसी मेरे ते आ कृपा करे स्वार्थी नहीं बनना। भाई साहब जी के अंदर गुरु ने ज्ञान की जोत जगाई गुरु के प्यारे 93 बच्चे अज जेकर तुसी मेरी गल ते तुहानू किसी नू डाउट है तो भाई लखविंदर सिंह जी जदों दिल्ली आए ना उन्होंने पूछे भाई साहब कि सेवा गुरु पातशाह तुहाडे कोलों लै रहे ने कदे किसी कोलों मंगदे नहीं कि पैसा दिओ मैं बच्चे उत्थे अकैडमी चला रहे हैं। कई बार गुरु के प्यारे कई दानी सज्जन उन्होंने आके पैसे का दसवंध भी देंदे ने होर भी आके अनेक तरह दियां उत्थे सेवावां करदे ने तो मैं उन्होंने लिए यह नहीं कह रहा कि तुसी उत्थे जाके कुछ दान तुसी अपना दसवंध कढ़ियो बस ये कह रहे हैं कि वो नेत्रहीन नहीं उन्होंने तो ज्ञान की जोत मालिक ने दिती बस असी अन्ने ना अखवाइए अरदास करिए मालिक तुसी आप मैनू कहिंदे पए हो जे प्रसाद सुने करनाद जे प्रसाद पिखें बिस्माद जिस परमात्मा ने मालिक ने सानू अखां दित्तियां असी उहदे ज्ञान नू भुलाईए ना उहदे ज्ञान नू विसारीए ना मालिक तेरे अगे अरदास है तू सानू विसारी ना भुलाई ना गुरा एक दे बुझाई सभना जियां का एक दाता सो मैं विसरना जाई मेरे मालिक बस यही अरदास करना है कि तू विसरी ना विसारी ना फिर यह साडा जीवन सफल है। जदों गुरु विसर जाता ना उदों ही जम आ घेरते हैं विश्व विकारा के रूप में तो जदों गुरु चेते रहा ना हिरदे अंदर टेकिया रहा उदों कोई जम भी गुरु के प्यारे उदा वस नहीं चलता। सतगुर कहते ना जाम गुरु होए वल धने क्या गर्भ दीजै जाम गुरु होए वल लख बाएं क्या कीजै सतगुर कृपा करन होइया बेअंत भुलां चुकां दी खिमा। प्रबंधक वीरां वल्लों हुक्म होया शब्द आपे हारी करंग है आपे बोरोंगी दो चार मिंटली शब्द का गायन कर लईए फिर दासरियां वल्लों कीर्तन की समाप्ति दासरियां ने अमृत वेले गुड़गांव तो हुण असीं कीर्तन करके आए हाँ साउथ सिटी तो सवेरे भी गुड़गांव साउथ सिटी उत्थे आसा की वार दा दासरियां ने कीर्तन करना है अमृत वेले आओ ये शब्द पढ़ के फिर समाप्ति करिए जिनी संगत बैठी है केवल दो चार मिनट लई सारे रल के शब्द का गायन करिए उपरंत कीर्तन की समाप्ति। ज्योतिष पावे नानका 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 साई गल चंगी साई गल चंगी आपे हर एक रंग है आपे बहुरंगी ज्योतिष पावे नानका साई गल चंगी ज्योतिष पावे नानका।
पावे नानका जो तिस पावे नानका जो तिस पावे नानका जो तिस पावे सारी संगत जो तिस जो तिस पावे नानका जो तिस पावे नानका साई गल चंगी साई गल चंगी आपे हर एक रंग है आपे बहुरंगी जो तिस पावे नानका साई गल चंगी जो तिस पावे नानका सतगुर दाता आखिए तुस कर बसाओ हाउ गुरवी तो सासी वारिया जिन दिदड़ा नाओ सो धन गुरु शाबाश हर देश निहा हाउ एक वेक गुर सतगुर देहा आपे हर एक रंग है आपे बहुरंगी जो तिस पावे नानका साई गल चंगी जो तिस पावे नानका साई गल चंगी जो तिस पावे नानका जो तिस पावे जो तिस पावे नानका जो तिस पावे नानका जो तिस पावे नानका जो तिस पावे नानका साई गल चंगी साई गल चंगी आपे हर एक रंग है आपे बहुरंगी जो तिस पावे हर का मार्ग आखिए कहो कित बिद जाइए हर हर तेरा नाम है हर खरच ले जिन गुरमुख हर आराध्या से सावट दाने हो सतगुर को सजवारिया गुरबचन समाने टूटा गुर तू साईं हो तू है मेरा मीरा टूटा गुर तू साईं हो तू है मेरा मीरा तुझ पावे तेरी बंदगी तू गुणी गहिरा आपे बहुरंगी जो तिस पावे नानका साई गल चंगी जो तिस पावे नानका साई गल चंगी जो तिस पावे नानका जो तिस पावे नानका जो तिस पावे नानका
पावे नाम का, ज्योतिष पावे नाम का, ज्योतिष पावे नाम का, साईं गल चंगी, साईं गल चंगी, अपे हर एक रंग है, अपे बहुरंगी, ज्योतिष पावे नाम का, साईं गल चंगी, ज्योतिष पावे ਕਰਿਆ ਕਰੋ।